मोबाइल फ़ोन सिलो साउंड प्रॉब्लम। फ्रेंड्स एक्चुअली में क्या है, जो आपका साउंड है मोबाइल फ़ोन का आप लोग फुल कर लेते हो, फिर भी आपका सिलो है, आपको सुनाई देता है। मतलब देखा जाए मोबाइल फ़ोन में आवाज़ कम आ रहा है, तो इसे कैसे ठीक करें आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। होता क्या है, आप लोग किसी से कॉल पे बात करते हो या फिर सॉन्ग वगैरह सुनते हो तो धीरे धीरे आपका आवाज़ है आपको सुनाई देता है, और इस स्पीकर से सुनाई देता है जो ऊपर की साइड में ये होता है, ठीक है। लेकिन जो गाइस यहाँ से इस पीछे की साइड में यहाँ पे पीछे या फिर इधर ये बड़ा वाला स्पीकर होता है, इसमें जो आवाज़ है वो फुल नहीं आ रहा है। तो आखिरकार ये प्रॉब्लम्स क्यों आपको फेस करने को मिल रही है, कैसे प्रॉब्लम आपकी सोल्व होगी, आइए उस चीज़ के बारे में जानते हैं। सबसे पहला काम आपको क्या करना है, ऑफिशियली जो मोबाइल फ़ोन सिलो साउंड प्रॉब्लम आपको आ रही है, सबसे पहले अपनी फ़ोन की सेटिंग में जाना है। ये इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल नीचे की साइड में आना है, साउंड एंड ब्राइटनेस वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ से स्वाइप अप करना है, आपको देखना है कहीं ना कहीं ये आपका मतलब गाइस यहाँ से साइलेंट तो नहीं है या फिर वाइब्रेट तो नहीं अनेबल है, तो आपको यहाँ पे सबसे पहले इसको रिंग को आपको फुल करना है। उसके बाद में आपको इधर की साइड में आना है, साउंड वाले ऑप्शंस पे, यहाँ पे साइलेंट लिखा हुआ है, वाइब्रेट लिखा हुआ है, तो आपको इसको रिंग सिलेक्ट करना है, वाइब्रेट ऑन रिंग, तो यहाँ पे ये चीज़ को गाइस यहाँ से बंद करना है। एंड उसके बाद में आपको देखना है डू नॉट डिस्टर्ब मोड। यदि आपके फ़ोन में डू नॉट डिस्टर्ब मोड अनेबल है तो आपको यहाँ से इसे बंद करना है। ये डू नॉट डिस्टर्ब मोड का मतलब क्या होता है कि किसी का भी कॉल वगैरह आएगा वो आपको दिखाई नहीं देगा, सुनाई नहीं देगा। उसके बाद में आपको यहाँ से बैक आना है। अब मेन काम यहाँ पे रह गया मीडिया पे, आपको इसको फुल करना है। मीडिया पे फुल करने के बाद में आपको जो रिंग है ये भी आपको फुल पे सिलेक्ट कर देना है, और नोटिफिकेशन से भी आपको फुल कर देना है। अब उसके बाद में नीचे की साइड में और आना है, यहाँ पे लिखा हुआ है क्रिस्टल क्लियर, आपको इस चीज़ को देखना है, क्लासेस पे जाना है, आपको क्लियर को सिलेक्ट करना है। एंड उसके बाद में बैक आना है, एक आपको ऑप्शंस मिल जाएगा साउंड इफेक्ट करके, ठीक है। तो आपको टोटल 3-4 ऑप्शंस मिल जाएंगे, तो आपको स्मार्ट और म्यूजिक वाले ऑप्शंस को सिलेक्ट करना है। एंड उसके बाद में आपको लास्ट में देखना है, इस प्रकार से आपको फ़ोन लेना है, ऐसे ऐसे करके मतलब हिलाना है। इससे क्या होगा, जो आपके स्पीकर्स, काफ़ी बार क्या होता है जो आपके स्पीकर्स में मिट्टी वगैरह होगी ना, उसको सुई के ज़रिए निकाल देना है, स्पीकर को साफ कर लेना है अच्छे से, ठीक है, ब्रश के ज़रिए। साफ करने के बाद में अब हो सकता है जो आपका मोबाइल फ़ोन यदि रिपेयरिंग करवाने के लिए गए हो तब आपको ये प्रॉब्लम आई है, या फिर कहीं पे गिर गया है तब प्रॉब्लम आई है, तो इसका मतलब ये है कि आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर का जो तार है वो टूट चुका है, मतलब हट चुका है, जिसके लिए आपको सर्विस सेंटर जाना है। वहाँ पे उसको बोलना है कि स्पीकर से आवाज़ स्लो आ रहा है, मतलब स्लो आ रहा है, इसका मतलब ये होता है कि सिर्फ इससे आवाज़ आ रहा है धीरे धीरे, जो इससे आवाज़ है बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। तो रिपेयरिंग सेंटर पे जाओगे तो वो आपकी स्पीकर्स को खोलेगा, जिसके बाद में सही कर देगा। बाकी आपको घर पे ये ट्रिक को अप्लाई करना है, इस प्रकार से आपको हिला लेना है फ़ोन को, जिसके बाद में आपकी प्रॉब्लम है सोल्व हो सकती है। यदि प्रॉब्लम सोल्व हो जाती तो अच्छी बात है, यदि फिर भी सोल्व नहीं होती तो आपको रिपेयरिंग सेंटर पर जाना है। ओके, जो मैं तरीका बताऊँ उसे फॉलो करना है, फिर आपका आवाज़ है फुल्ली तरीके से वर्क करना स्टार्ट कर देगा। ओके, सो मेरी बात को समझ के मेक श्योर करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करना है, चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो चैनल को सब्सक्राइब करना है, और मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में। थैंक यू।